بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين. مراد سعید, سب سے پہلے تو آپ کو اور این ایچ او کو, آپ کی پوری ٹیم کو, سیکرٹری صاحب آپ کو سب کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں, کیونکہ یہ جو آپ نے فگرز بتائی, میں شاید غلط ہو جاؤں, 16,000 کلومیٹر, 16,000 اور 6,118, ہاں. تو یہ جو آپ نے جو حکومت اپنے آپ کو کہتی تھی کہ وہ سڑکیں بنا رہی ہے, تو اس سے آپ نے یہ ثابت کیا کہ اور بھی بہت کام کر سکتے ہیں سڑکوں بنانے کے علاوہ, لیکن سڑکیں بھی ہم نے 3 گنا زیادہ بنائی ہیں. جی, میں اپنے سارے ساؤتھ پنجاب کے منسٹرز, ممبرز نیشنل اسمبلی, میں آپ سب کو اس چیز کی مبارک دیتا ہوں کہ یہ, جس طرح شاہ محمود نے کہا, یہ بڑا ایک امپورٹنٹ سڑک ہے جو 3 ضلعوں کو جوڑ دے گی اور جو ٹریول ٹائم ہے وہ کم کر دے گی, اور اس سے ہمیں پتہ کہ اور بھی جس طرح کی کئی سڑکیں ایسی ہوتی ہیں جس سے ساری اکنامک ایکٹیویٹی بدل جاتی ہے, ایریا کی اکنامکس بدل جاتی ہے, تو انشاءاللہ یہ وہ سڑک ثابت ہوگی. میں صرف اس اوکیزن پہ جو امپورٹنٹ بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جب ہم آئے, جیسی تحریک انصاف کی گورنمنٹ آئی, تو میرے خیال میں پہلے ہفتے میں شروع ہو گیا تھا کہ جی کدھر ہے نیا پاکستان, اور پہلے ہفتے میں شروع ہو گیا کہ گورنمنٹ فیل ہو گئی. تو ہم نے بڑی صبر سے یہ 3.5 سال سے تھوڑا اوپر, ابھی 3 سال نہیں ہوئے, تو 2.5 سال بڑے صبر سے گزارے. بڑی میڈیا میں تنقید ہوئی, اور اپوزیشن تو خیر مجھے پتا تھا انہوں نے تنقید کرنی ہے جب تک این آر او نہیں ملنا, تو وہ تنقید ہوتی گئی کہ جی پاکستان تباہ ہو گیا, اور پھر ابھی بھی کل ان ساروں نے مل کے کوئی ڈرامہ کیا کہ پاکستان بربادی کی طرف چلا گیا. اور ہم میرے اپنے لوگوں کو بھی یہ بڑا مشکل وقت سے گزرنا پڑا, کیونکہ ہمیں مسلسل ہر روز تنقید سننی پڑی, اور لوگوں کو بھی اس طرح میڈیا نے ایک تاثر دیا کہ ایک دم ایک بٹن آن کرتے ہیں اور نیا پاکستان بن جاتا ہے. اور یہ ایک ملک کے لیے بھی, عوام کے لیے بھی, اور میری اپنی ٹیم کے لیے بھی یہ بڑی ایک بڑا زبردست سبق آپ سب کے لیے, وہ یہ ہے کہ چینج جب آتا ہے ایک معاشرے کے اندر, جد و جہد سے چینج آتا ہے, کبھی بھی کوئی معاشرہ ایک سٹرگل کے بغیر چینج نہیں ہوتا. کوئی بھی چیز, دنیا کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, اگر آپ سٹیٹس کو کوئی بدلنا چاہتے ہیں, سٹیٹس کو کا مطلب یہ کہ ایک وہ نظام جس میں لوگوں نے اپنے پنجے گاڑ لیے ہیں جو کہ اس نظام سے فائدہ اٹھا رہے ہیں, اگر آپ اس کو چینج کرنا چاہتے ہیں, تو وہ جو لوگ ہیں جس کو سٹیٹس کو کہتے ہیں, جو ایک نظام کے بینیفیشریز ہیں, وہ کبھی بھی جد و جہد کے بغیر چینج نہیں آتا. یہ بالکل ایسے ہے کہ ایک آپ نے اپنے آپ کو آزاد کرنا ہے, مثلا انگریزوں سے آزادی لینی ہے, تو اس کی ایک بڑی طویل جد و جہد تھی, اس کے بعد آزادی ملی تھی. آزادی کی وہ تو 1857 کے اندر, 1857 میں ایک کوشش, بڑی قربانیاں دے کے لوگوں نے کوشش کی, اور وہ فیل ہو گئی آزادی کی جنگ. لیکن تب سے 1947 تک وہ مسلسل جد و جہد چلتی رہی, اس میں اونچ نیچ آتی رہی. ہمارے جو عظیم لیڈر تھے قائد اعظم, ان کی آپ سٹرگل دیکھیں, کبھی وہ اوپر جاتے تھے, پھر وہ دل برداشتہ ہو کے انگلینڈ چلے گئے, پھر واپس آئے, پھر سٹرگل ہوئی. تو یہ جو آزادی کی سٹرگل ہے, چاہے آپ مافیا سے آزاد ہو رہے ہوں یا ایک کرپٹ نظام سے آزاد ہو رہے ہوں, یہ جد و جہد کا نام ہے. یہ کبھی بھی ایسے نہیں ہوتا کہ ایک دم آپ آزاد ہو جاتے ہیں. جو ابھی جس جگہ پاکستان کھڑا ہے, ایک بہت, میں سمجھتا ہوں کہ 1947 کے بعد یہ ایک بہت بڑی سٹرگل چل رہی ہے پاکستان کا نظام بدلنے کے لیے, مافیا سے اپنے آپ کو آزاد کرنے کے لیے. ہر جگہ مافیاز بیٹھے ہوئے ہیں, ہر جگہ ان کی کوشش ہے کہ کسی طرح یہ گورنمنٹ فیل ہو, تاکہ وہ پھر اسی طرح ایک کرپٹ نظام سے فائدہ اٹھاتے رہے. تو اپنی قوم کے لیے, اپنی ٹیم کے لیے,
ये जो आज पाकिस्तान स्ट्रगल कर रहा है, ये सबसे इम्पॉर्टेंट स्ट्रगल है पाकिस्तान की फ्यूचर के लिए, अपने आने वाली जनरेशंस के लिए, हमारी नस्लों के लिए बड़ी इम्पॉर्टेंट स्ट्रगल है। ये स्ट्रगल है रूल ऑफ लॉ की, कानून की हुक्मरानी की स्ट्रगल। ये सबसे इस ये जो कानून की हुक्मरानी की स्ट्रगल है, इससे ही एक माशरा बदलता है। जब ये ताकतवर को कानून के नीचे लेके आता है, वो दुनिया की तारीख उठा के देख लें, वो माशरा ऊपर जाता है। आज आप सारे खुशहाल मुल्क देख लें, जो भी मुल्क खुशहाल है वह कानून की हुक्मरानी है, वह ताकतवर कानून के नीचे है, वहां कोई चीनी माफिया नहीं फिर रहा, कोई कब्जे माफिया नहीं है, वहां कोई पॉलिटिकल माफियाज नहीं है। कहते हैं कि जी हमें एनआरओ दे, नहीं तो हम गवर्नमेंट गिरा देंगे। फौज को बुला रहे हैं कि फौज आके गवर्नमेंट गिरा दे, अपने आप को डेमोक्रेटिक मूवमेंट कहते हैं, फौज को कह रहे हैं कि गवर्नमेंट गिरा दो, क्योंकि उनका सारों का मकसद अपने इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना है। ये सारे जो माफियाज हैं, ये अपने मफादात की हिफाजत की जंग लड़ रहे हैं, और उसके लिए वो तैयार हैं गवर्नमेंट गिराने के लिए, कुछ भी करने के लिए तैयार है। बाहर पैसे पड़े हुए हैं अरबों रुपए डॉलर, डर लगा हुआ है कि गवर्नमेंट आएगी तो पैसे उनसे वापस आ जाएंगे। इनकी इनकी सारी चोरियां सामने आ रही हैं, तो उनकी कोशिश यह है कि उससे पहले गवर्नमेंट को किसी ना किसी तरह गिरा दो। तो पहले तो मईशत तबाह कर दी, ये ड्रामा चलता रहा। फिर पता चला कि वो मईशत कोरोना के बावजूद, हिंदुस्तान में जरा देखिए आज क्या हालात है, हमारा और हिंदुस्तान का एक ही तरह के जो आबादी है, जो डेंसिटी पॉपुलेशन है, जो मौसम है, हमारा तो उनसे मिलता जुलता है। हिंदुस्तान की हुकूमत ने क्या फैसले किए, आज उनका क्या हाल है, हमने क्या फैसले किए, आज अल्लाह ने हमें कैसे निकाला है, और उसके बावजूद जब उनका -7 पे ग्रोथ रेट है, हमारा 4% पे चला गया, जबकि हमारे हिंदुस्तान से बहुत बुरे हालात थे। हिंदुस्तान के मुकाबले में पाकिस्तान के हालात जब कोरोना आई है, तो देखिए उनके तो बड़े खुशहाल, उनकी तो उनके जो मुल्क की ग्रोथ रेट थी, उनके रिजर्व्स थे, उनके रुपए पे प्रेशर नहीं था, उनके तो रिजर्व्स बहुत बड़े थे। उनके मुकाबले में देखें कि पाकिस्तान ने किस तरह ये एक साल, पहला साल स्टेबलाइज करने में लगाया, दूसरा साल कोरोना आ गई, कोरोना से फिर अपने लोगों को भी बचाने की कोशिश की, अपनी मईशत को भी बचाने की कोशिश की, और अल्लाह का शुक्र है, कोशिश इंसान करता है, कामयाबी अल्लाह देता है। तो जो आज जिधर हम खड़े हैं और जिधर आगे हम जा रहे हैं, अब मेरा ईमान है कि जो सबसे मुश्किल वक्त था उससे हम निकल गए हैं। आगे जो इंशाल्लाह वक्त आ रहा है, ये पाकिस्तान की जो जो तरक्की आ रही है वो ये नहीं होगी जिस तरह पहले के साइकिल ऊपर नीचे जिस तरह हम जा रहे थे, ये अब पाकिस्तान वो उधर से सफ़र शुरू करेगा जिधर से एक वक्त पे सारे एशिया के अंदर पाकिस्तान की चौथी इकॉनमी थी 1968 में। इंडिया, जापान, चाइना और इंडिया के बाद चौथा पाकिस्तान था, और उसके बाद देखें कि हम किधर चले गए। तो वो फिर से वो सारी जो पॉलिसीज हैं, अपनी इंडस्ट्री को इनकरेज करना, अब अपने एग्रीकल्चर को उठाने लगे हैं। अभी भी माशाल्लाह जो फसलें हुई हैं, पहले किसानों को पैसे लेके दिए, जो शुगर मिल्स पैसे नहीं देते थे, एक एक साल बेचारा किसान इंतज़ार करता था, पहले अगर 180 रेट है तो 120 रुपये मिलता था उसको, पूरा पैसा मिला है, टाइम पे मिला है, उस पैसे को किसान ने अपनी ज़मीन में लगाया, रिकॉर्ड पैदावार आई है। और जब किसान पैसा बनाता है तो वो लंदन में मेफेयर में फ्लैट नहीं लेता, वो अपनी ज़मीन में पैसा लगाता है, मुल्क को खुशहाल करता है। इंशाल्लाह अब किसानों के लिए जो हम पैकेज लेके आ रहे हैं, इंशाल्लाह आप देखेंगे कि पहले ये भी ये 60s में जो सही माने में एक दफ़ा जो आई थी ग्रीन रेवोल्यूशन, एक किसानों के लिए और दूसरा इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्री के लिए फिर जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं जो हमारे चाइना के साथ अब सीपैक का जो फेज़ अगले फेज़ में जा रहे हैं, उनकी इंशाल्लाह इंडस्ट्रीज की रीलोकेशन हमारी स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स, ताकि हम एक्सपोर्ट्स अपनी बढ़ाएं, आईटी की एक्सपोर्ट्स दुगनी होगी, और इंशाल्लाह ये दुगनी से बहुत तेज़ी से ऊपर जाएंगी, क्योंकि पहली दफ़ा अब हम आईटी के ऊपर जोर लगा रहे हैं, और हमारा यंग पॉपुलेशन है, आईटी के ऊपर जोर लगाया, तो यहाँ तो बहुत पोटेंशियल है, जो आज जो वो काम करें जो 20 साल पहले करने चाहिए थे, जो हिंदुस्तान ने किए, और जो आज उनकी 80 या 90 अरब एक्सपोर्ट है आईटी की,
हम कहाँ से कहाँ जा सकते थे अगर हम ये पहले जो अब हम चीज़ें कर रहे हैं। उसके बाद 10 डैम्स बन रही हैं पाकिस्तान में, पहली दफ़ा वाटर स्टोरेज के ऊपर जोर लगाया, क्लीन एनर्जी के ऊपर। हमारे पास 50,000 मेगावाट का हमेशा पोटेंशियल था हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का, लेकिन किसी ने, क्योंकि अगले अगले इलेक्शंस का सोचते थे, किसी ने डैम्स का नहीं सोचा। फिर पहली दफ़ा पाकिस्तान में इतने बड़े पैमाने पे आने वाली नस्लों के लिए, मुल्क को बचा रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग से, पाकिस्तान को हरा करने के लिए 10 अरब दरख्त लगा रहे हैं पाकिस्तान में, फिर नई नेशनल पार्क्स बना रहे हैं सब आने वाली जनरेशन्स के लिए, जो कि आज तक कभी किसी ने पहले नहीं सोचा। और इंशाल्लाह जो अभी तक लोगों को अंदाज़ा नहीं है कि, और जो मैं, क्योंकि मैं सारे बचपन से सारा पाकिस्तान देखा हुआ है, जो टूरिज़्म में पोटेंशियल है पाकिस्तान में, किसी को अंदाज़ा नहीं है, हमने कभी किसी सोचा ही नहीं टूरिज़्म का, जो अल्लाह ने यहाँ खूबसूरती दी है, जो डाइवर्सिटी दी है, जो कि 12 क्लाइमेटिक जोन्स हैं पाकिस्तान के, किसी को, हमारे अपने लोगों को नहीं अंदाज़ा। अगर आपके लंदन में सारे बिजनेसेस, बच्चे और छुट्टियां और ईदें गुजारें, आपको क्या पता कि पाकिस्तान में अल्लाह ने क्या क्या नेमतें दी हैं। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि टूरिज़्म में पिछला साल ये जो सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ वो टूरिज़्म हुआ हमारा, सारी दुनिया में टूरिज़्म की इंडस्ट्री मुतासर हुई कोरोना की वजह से। लेकिन इंशाल्लाह जैसे जैसे अब ये वैक्सीन, दुनिया वैक्सीन में अब कोरोना से अपने आप को बचा रही है और टूरिज़्म बढ़ रही है, तो आप इंशाल्लाह देखेंगे कि सिर्फ टूरिज़्म के सेक्टर से हम इतने पैसे कमा सकते हैं कि हमें ये जो हमारा मुसलसल प्रॉब्लम आ जाता है करंट अकाउंट का, यानी कि डॉलर्स जो बाहर जा रहे हैं वो ज़्यादा अंदर आ रहे हैं, कम है, हमारे रुपए पे प्रेशर पड़ता है, तो सिर्फ टूरिज़्म से हम ये अपने रिजर्व्स बढ़ा सकते हैं, अपने फॉरेन एक्सचेंज बढ़ा सकते हैं। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में, जो मैं अपनी सिर्फ कौम को आखिरी चीज़ें कहना चाहता हूँ कि जो बुरा वक्त है वो निकल गया, मुश्किल वक्त से हम गुजर रहे हैं, इंशाल्लाह अब ग्रोथ का टाइम है, अब इसको अपनी इकॉनमी बढ़ाने का टाइम है, दौलत में इजाफा करने का टाइम है, अपने मुल्क को, अपने नौजवानों को नौकरियाँ देने का टाइम है। हमारे जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है, पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा पहली दफ़ा जो इंसेंटिव्स दिए गए वो कंस्ट्रक्शन को दिए गए, और सीमेंट सेल्स पाकिस्तान की तारीख में कभी भी इतनी ज़्यादा सीमेंट नहीं बिका जो अब बिका है, इसलिए कि कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी बढ़ गई। अभी जो हमारा असल प्रोजेक्ट है वो सही माने में टेक ऑफ नहीं किया, वो अफोर्डेबल हाउसिंग यानी नया पाकिस्तान हाउसिंग, और उसकी वजह यह है कि हमारा जो बैंकिंग इंफ्रास्ट्रक्चर था उसको भी आदत नहीं है छोटे लोगों को कर्ज़े देने के लिए, घरों के लिए, और हमारे पास 2 साल लगे वो जो एक कानून है, वो जब तक वो कानूनी कई सालों से फंसा हुआ था, फोरक्लोजर लॉ, वो तब तक बैंक कर्ज़े नहीं देते, तो वो 2 साल, 2.25 साल के बाद वो कानून हमने बैंक अदालत से क्लियर करवाया, और तब से अब हम पूरा जोर लगा रहे हैं, और अब तक 60 अरब रुपए के बैंकों से 60 अरब रुपए के कर्जे की डिमांड आ चुकी है बैंकों में, जो छोटे नए पाकिस्तान हाउसिंग में, ये जो छोटे छोटे 5 मरले के घर हैं, यानी कि वो लोग जो आज तक सोच भी नहीं सकते थे कि उनका अपना घर होगा, तनख्वाहदार तबका, ये जो मज़दूर, जो ग्रेड 4 पे काम करने वाले सरकारी नौकर, जो पुलिस वाले, ये कोई भी वेल्डर, मैकेनिक्स, ये कभी अपना सोच नहीं सकते थे कि इनके पास इतना पैसा गया घर बनाने का। लेकिन ये जो हमारा नया प्रोजेक्ट है कि जो आप किराया दे रहे हैं, जो लोग 15-20 हज़ार किराया देते हैं, वही किस्तों में चला जाएगा और घर भी अपना बन जाएगा, ये पहली दफ़ा पाकिस्तान में इंशाल्लाह शुरू हो रहा है, और ये अब ये इसके ऊपर हम और भी तरीके लेके आ रहे हैं, बैंकों के अलावा ऐसे फाइनेंस हाउसेस लेके आ रहे हैं, ये शौकत तरीन अभी करने लगे हैं, ताकि वो सिर्फ और सिर्फ उनका काम ही उन बैंक्स का हाउसिंग के लिए कर्ज़ देने के लिए। तो ये भी एक, ये जब टेक ऑफ हो जाए, ये एक और चीज़ है जिससे सबसे ज़्यादा रोज़गार शहरों में मिलता है जब कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री चलती है, क्योंकि कंस्ट्रक्शन जब चलती है तो 30 और इंडस्ट्रीज़ उसके साथ जुड़ी हुई हैं, तो सारा एक पूरा मईशत उठ जाती है उसकी वजह से। तो इंशाल्लाह आने वाले दिनों में आप सब देखेंगे कि जो मुश्किल वक्त में लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा, जो हालात मुश्किल थे, बेरोज़गारी थी, IMF का भी प्रोग्राम था जिससे टाइट किया हुआ था उन्होंने,
उसके बाद कोरोना भी था। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में अपनी कौम को मैं और खुशखबरी देता जाऊँगा। शुक्रिया।